लो जी, लो इन्हें गाड़ी निकाल ली, अब गाड़ी को सुविधा मिल गई। अब जो है ना, अब तुम सोच लोगे गाड़ी में बैठ के चला दूंगा। अबे नहीं मेरे भाई नहीं, गाड़ी जो है ना इसके ऊपर बैठ के चलेगी। अब गाड़ी को सुविधा मिल गई, फैसिलिटी मिल गई, मजा आ गया। कांग्रेचुलेशन मेरी कार, मेरी गाड़ी, मजा आ गया तेरे तो। अब तो मिठाई खिलाएगी गाड़ी है। एक काम कर, गाड़ी तू सब्सक्राइब कर दे, बोलो कर ले, कमेंट कर ले, शेयर कर ले, सब्सक्राइब कर।